मौसम बदलते ही घर में बच्चे हों या बड़े, बार बार सर्दी खांसी जुकाम होना प्रारंभ हो जाता है। एक ऐसा कमाल का काढ़ा आज मैं आपको बताने वाला हूं जिसके लगातार 3 दिन के प्रयोग में आपका शरीर खुद बोल उठेगा, मैं अब ठीक। सबसे पहले हमें लेने हैं 4-5 तुलसी के पत्ते। इनमें एंटीवायरल प्रॉपर्टीज होने के साथ साथ ये आपकी इम्यूनिटी पावर को भी बूस्ट करता है। 1/4 इंच के करीब अदरक का टुकड़ा आपके कफ को पतला करके बाहर निकालने के साथ साथ आपके शरीर में वो जरूरी गर्माहट भी लेकर आने का काम करता है। 2 काली मिर्च और 2 लौंग, ये भी कफ को पतला कर लंग्स को डिटॉक्स करने में सहायता करते हैं। वहीं थोड़ी सी कच्ची हल्दी अपने एंटी इंफ्लेमेटरी इफेक्ट के साथ ये सूजन को कम करने का काम करती है। और जरा सा गुड़ 1 गिलास पानी में डालकर इतना उबाले कि 1 कप के करीब रह जाए। दिन में 2 बार इसे गरम गरम बनाकर पीजिए। ना सिर्फ बलगम को पतला करके बाहर निकालता है बल्कि आपके फेफड़ों को भी ताकत देता है जो आपको किसी अन्य दवा से नहीं मिल पाएगी।